दोस्तों अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैं आपका दोस्त डॉक्टर एस्तवेज, मेरा यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है, इस्तकबाल है। कहा कि आप अपना कीमती समय देते हैं, देखते हैं, सपोर्ट करते हैं। तो दोस्तों, आज का टॉपिक है 18 साल से ऊपर के लोगों को अगर खांसी बलगम नहीं छूटता है, बहुत परेशान करता है, तो उसको डॉक्टर क्या दवाई देता है। इस तरह का पेशेंट मेरे पास आता है तो हम क्या दवाई देते हैं, क्या ट्रीटमेंट देते हैं, उसी के बारे में बताएंगे। खांसी सर्दी बलगम वाला। तो चलते हैं टॉपिक पे। दोस्तों, ये 18 वर्ष से ऊपर के लोगों के लिए है। 18 वर्ष से ऊपर के लोगों के लिए है। खांसी बलगम नहीं छूटता, आप परेशान रहते हैं खांसी का दवाई खा खा के, तब क्या ट्रीटमेंट लेना चाहिए या क्या ट्रीटमेंट देता है डॉक्टर, उसी के बारे में। नंबर वन में दोस्तों, अगर पुराना अगर खांसी है, छूट परेशान नहीं बहुत करता है, तब थोड़ा सा एंटीबायोटिक हाइयर देना ही पड़ेगा। कलेभाम CV 625 mg, ये आप 15 टेबलेट लीजिए दोस्तों। एक सुबह एक शाम खाने के बाद। कलेभाम CV 625 mg। हम आपको एक बात क्लियर कर देते हैं, हम कैपिटल में इसलिए लिखते हैं कि थोड़ा सा देखने में दिक्कत होता है, इसलिए ताकि बड़ा दिखाई पड़े आपको साफ साफ, इसी के बारे में इसलिए हम कैपिटल में लिखते हैं। तो स्मॉल में लिखेंगे तो फिर जैसे प्रिस्क्रिप्शन की तरह लिखेंगे तो आपको दिखाई नहीं पड़ेगा। और दूसरा में है आपको लिकास, सॉरी, आदत खराब है, लिकास्ट 10 टेबलेट, एक 1 into 1, ये नाइट टाइम में, बेड टाइम। दोस्तों, लिकास्ट LEKAST है, 10 टेबलेट, एक टेबलेट रात में आप खाना खाने के बाद लीजिए, बेड टाइम में। और तीसरा में है आपको दोस्तों मैग्नाटस सिरप, ये आपको 10 ml सुबह, 10 ml शाम। और एक लास्ट हो गया आपको बीनाड्रिल, बीनाड्रिल सिरप, ये भी 10 ml सुबह, 10 ml शाम। दोस्तों, 18 वर्ष से ऊपर के, खास के बुजुर्ग टाइप के लोगों को खांसी बलगम होता है, छूटता नहीं है, तो उसके लिए आपको क्लेभाम CV 625 mg 15 टेबलेट है, एक सुबह नाश्ता के बाद, एक रात में खाना खाने के बाद। और दूसरा में आपको लिकास 10 टेबलेट है, एक बेड टाइम, यानी एक 1 into 1 रात में आप खाना खाने के बाद लीजिए। और तीसरा में मैग्नाटस सिरप है, 10 ml सुबह, 10 ml शाम। और चौथा में है बिनाड्रिल सिरप है, 10 ml सुबह, 10 ml शाम। ये तो हो गया मेडिसिन। और इसमें कुछ परहेज भी है दोस्तों, खास के जैसे एलर्जी से होता है, सीजनल हो गया, या बोलते हैं तो धूल धक्कर से आपको बचना है। ठंडा पानी न पिए, सुसुम पानी पीजिए, ठंडा पानी नहीं पीना है। और रात में आपको रोटी खाइए, ना कि चावल। चावल रात में रोटी खाइए, चावल नहीं खाइए। और धूल धक्कर से रोड में बचिए, मास्क का इस्तेमाल कीजिए। ये हो गया आपको परहेज। और साइड इफेक्ट है दोस्तों, अगर इसमें ज्यादा से ज्यादा आपको साइड इफेक्ट देखा इसमें नहीं जाता है। अगर ऐसा हो सकता है जैसे दिल मचलाना, घबराना, दिल घबराना, या फिर फुंसी उनसी शरीर में होता है, तो इस तरह का अगर प्रॉब्लम होता है तो दवाई बंद कर दिए और अपने डॉक्टर को, नजदीकी डॉक्टर से आप संपर्क कीजिए। तो दोस्तों, आज हम आपको जानकारी दिए कि सर्दी और खांसी नहीं छूट रहा है, परेशानी हो रहा है, तो ये मेडिसिन। दोस्तों, अगर सब्सक्राइब कर लिए हैं तो बहुत बहुत शुक्रिया, अगर नहीं किए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कर लिए, आपके लिए मेहनत करते हैं। तो आज का टॉपिक यहीं खत्म करते हैं, तब तक के लिए खुदा हाफिज।